सो गाइस हम लोग निकल चुके हैं आज माता चंद्रिका देवी के दर्शन के लिए और मौसम ने दे दी है बारिश और बारिश हो रही थी अभी पीछे, इसलिए हम आपको नहीं दिखा पाए। अब हम लोग जा रहे हैं आगे और पहुंचते हैं माता चंद्रिका देवी के दर्शन करने के लिए। और लखनऊ का मौसम बहुत सुहाना है। क्या कहना चाहोगे? बारिश हुई है। तो अब चलते हैं हम लोग आगे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, ये है राजभवन जन उत्तर प्रदेश। वाह, डेकोरेशन बहुत अच्छा है। तो दोस्तों, लखनऊ के ग्रीन कॉरिडोर का मज़ा लेते हुए हम लोग पहुंच चुके हैं राष्ट्र प्रेरणा स्थल। ये स्थान हमारे देश के महान स्वतंत्रता सेनानियों और नेताओं को समर्पित है। यहाँ आपको भारत के कई महान व्यक्ति, जो सामने आपको दिख रहा है ये 3 मूर्तियाँ हैं, इनके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। इनको देख करके हमें देशभक्ति और बलिदान की प्रेरणा मिलती है। ये घूमने के लिए ही नहीं अच्छा है, और क्या कहते हैं, यहाँ आके एक पॉजिटिव एनर्जी भी एहसास होता है, जो हम अंदर जाके बाद में महसूस करेंगे। फ़िलहाल मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी और पंडित दीनदयाल उपाध्याय और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की मूर्तियाँ लगी हुई हैं, जो कि कांस से बनी हुई हैं और लगभग 65 फीट ऊंची है। सो मतलब एक अलग ही लेवल का पार्क बनाया है मोदी जी ने। यहाँ पे पहले डंपिंग ग्राउंड था, जो कि आप लोग जो यहाँ से बिलोंग करते हैं आपको पता होगा क्या हाल था यहाँ पे पहले। मतलब आप निकल नहीं सकते थे, लेकिन आज आप देखिए कितनी चमचमाती हुई रोड और बढ़िया सा पार्क बना हुआ है। इसके अंदर हम बाद में जाएंगे, क्योंकि आपको तो पता है हम लोग निकले हैं चंद्रिका देवी मंदिर के लिए और रास्ते में हमें ये देखने को मिला, तो हमने कहा इसके बारे में हम आपको कुछ बताते हैं। बाकी इसके अंदर हम फिर से जाएंगे। और अब हमको माता रानी के दरबार में जाने का बोर्ड भी दिख गया है, जो कि आप सामने देख सकते हैं। बस कुछ ही क्षणों में हम माता रानी के दरबार में पहुंच रहे हैं और हम मंदिर के प्रांगण में लगभग एंटर कर चुके हैं। यहाँ से मंदिर है अभी लगभग 1.5 किलोमीटर, और अब लगभग यहाँ से हम अंदर जाएंगे और यहाँ पे आके एक अलग ही लेवल का सुकून मिल रहा है, जो कि मैं आपको शब्दों में बयान नहीं कर सकता। जी, हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पे चंद्रिका देवी मंदिर के पास में। अब हम लोग जा रहे हैं अंदर। तो गाइस, हम लोग आ चुके हैं माता जी के
हनुमान के दर्शन करेंगे। आप लोग भी दर्शन करिए। जय श्री राम, जय श्री राम, जय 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 जय श्री राम। आप लोग देख सकते हैं हनुमान जी के हमारे दर्शन हो चुके हैं। हम लोग जा रहे हैं माता चंद्रिका देवी के दर्शन करने के लिए। भीड़ बहुत है। नवरात्र आज दशमी है, नवमी है और दशमी भी लग चुकी है, दोनों ही है, इसलिए भीड़ आप देख सकते हैं यहाँ पे हमेशा रहती है, इतनी भीड़ है। यहाँ पे बच्चों के खिलौने भी मिलते हैं, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। काफ़ी बड़ा मेला लगता है चंद्रिका देवी मंदिर में। बोलो चंद्रिका मैया की जय। जय माँ चंद्रिका, जय माता। लोग लग चुके हैं लाइन में, और लाइन के बारे में क्या कहना चाहोगे? बहुत ज़्यादा भीड़ है गाइस। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ सभी लोग, हमने माता के लिए श्रृंगार का सामान ले लिया है, नारियल ले लिया है, चुनरी ले लिया है, क्योंकि पहले यहाँ पे पेड़े वगैरह चढ़ते थे, अब यहाँ पे नहीं चढ़ते हैं, अभी बस नारियल ही चढ़ता है। नारियल, चुनरी और माता का श्रृंगार वगैरह ही ये सब चढ़ सकता है। हाँ, बाकी और जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं भीड़ बहुत ज़्यादा है। हम लोग बने हुए लाइन में, अगर पॉसिबल होगा तो आपको भी दर्शन कराएंगे। फिलहाल यहीं से दर्शन कीजिए। जय माता दी। बने रहिए साथ में। निखिल ये जो चंद्रिका मैया की, चंद्रिका मैया की, चंद्रिका मैया की, चंद्रिका मैया की जय माता दी। जय माता दी, जय माता।
माता रानी के दर्शन हो चुके हैं। कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा। अभी हम लोग जा रहे हैं सामने शंकर जी के पास, दर्शन करके दिखाते हैं आपको। दान दिया है, आशीर्वाद महामाई कल्याण करती रहे। भोले बाबा का दरबार भी बहुत सुंदर सजा हुआ है और भोले बाबा के लिए हमने ये ले लिया है और अब हम इसे चढ़ाएंगे। ओम विश्वानि देव सवितु दुरितानि परासव यत् भद्रं तन्नासव। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुक्मये वन्दनान् मृत्युर्मोक्ष्यामामृतात्। कालहर दुःखहर दारिद्र्यहर कष्टहर रोगहर हर हर महादेव। शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः। तो हमने अब शंकर जी का भी आशीर्वाद प्राप्त कर लिया है। अब हम लोग निकलेंगे यहाँ से। और जो लोग मुंडन करा रहे हैं तो हमारे दर्शन हो चुके हैं, हनुमान जी के भी, शंकर जी के भी और चंद्रिका माता के भी। कैसा रहा एक्सपीरियंस? बहुत अच्छा था। तो क्या कहना चाहोगे? जय माता दी। जय माता दी। तो आज के इस ब्लॉग को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे आपसे किसी और ब्लॉग में। तब तक के लिए हर हर महादेव, जय माता दी। जय माता दी। सभी को रामनवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। हर हर महादेव। बहुत अच्छा लगा जय दर्शन करके। जय माता दी। माता ने बुलाया था इसलिए हम लोग पहुंच गए। तो आज दर्शन लिखा था हमारा कि आज हो जाएगा, तो इतने दिन से टल रहा था, आज हो गया और बहुत अच्छा लग रहा है। माता रानी की कृपा आप सभी पर बनी रहे। जय माता दी। हर हर महादेव। हर हर महादेव।